فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال الله عز وجل في مقام آخر: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. بندے ہو وفادار، وفا کر کے دکھاؤ، بندے ہو وفادار، وفا کر کے دکھاؤ، کہنے کی وفا اور ہے، کرنے کی وفا اور. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی کی بڑائی، رفعت و بلندی، حسن اللہ جل شانہ کی ذات اقدس کے لیے، جو ہم سب کا مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے، داتا ہے، نفع نقصان کا مالک ہے، بگڑیاں بنانے والا ہے، ہر چیز جس کے قبضہ قدرت میں ہے، جو موت و حیات کا مالک ہے، جو اعلیٰ کل شئے قدیر ہے، بے شمار رات آداد انگن درود و سلام سید الاولین والآخرین، امام مصطفیٰ، امام الرسل، خاتم الانبیاء، آقا دو جہاں، کائنات کے سردار نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے، وہ نبی جو ہم سب کی رہبری کے لیے، رہنمائی کے لیے، بھٹکے ہوئے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے اور لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر جنت کے روشنی والے راستے پر لانے کے لیے، دوسرے نبیوں کی طرح نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بنا کر اس کائنات میں مبعوث کیے گئے. دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو، ہم سب کے اہل و عیال کو، ہم سب کے بیوی بچوں کو، ہم سب کے ماؤں بہنوں کو، ہم سب کے والدین کو، تمام عالم اسلام کو اللہ اس نبی سے سچی اور سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ محبت صرف باتوں کی حد تک نہیں، اللہ ہمیں عملی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات و سامعین، اللہ مالک الانام کا بے حد احسان ہے کہ اس اللہ تعالیٰ کبھی نے ہم سب کو مسلمانوں کے گھروں میں پیدا فرمایا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہترین امتی ہونے کا اللہ نے شرف عطا کیا. ہم ساری زندگی بھی اگر رب کے اس احسان کا شکر ادا کرنے کے لیے اپنے سروں کو سجدے میں رکھ کے گزار دیں پوری کی پوری زندگی، تو یقین جانیے پوری زندگی رب کی اس نعمت کا سجدہ شکر ادا کرنے کے لیے بھی تھوڑی ہے. اللہ احکم الحاکمین ہم سب کو اطاعت اور فرما برداری والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. حضرات و سامعین، قرآن مجید کے دو مقام عام احباب کے سامنے تلاوت کیے: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. کیا دنیا جہاں میں زندگی بسر کرنے والوں، میرے نبی کی مخالفت میں تم لوگوں نے زندگی نہیں گزاری، بس وہ لوگ جنہوں نے میرے نبی کی مخالفت میں زندگی گزاری ہے، ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب علیم، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کو دنیا میں کسی بڑے فتنے میں، کسی آزمائش میں مبتلا کر دیا جائے، یا وہ اپنے لیے دردناک قسم کا عذاب تیار کروا لیں. کرنا کیا ہے؟ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا واتقوا اللہ. حضرات، آسمان والے رب نے اگر مجھے اور آپ کو پیدا کیا ہے، آسمان والے رب نے اگر جنت اور جہنم کو پیدا کیا ہے اور یہ اعلان کیا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی گزار کے آئے گا، رب اس کے لیے جنت کا اعلان کرتا ہے، جنت کی ضمانت دیتا ہے، لیکن اس کے برعکس وہ انسان جو آسمان والے رب کی مخالفت میں، اس کے بھیجے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اپنی زندگی کو گزار کے آتا ہے، دنیا میں کسی مصیبت میں اللہ اس کو مبتلا کر دیں گے، یا کل قیامت کو آسمان والا رب اس کے لیے دردناک قسم کا عذاب تیار کر کے رکھا ہے. اب میں نے اور آپ نے اپنے اپنے گریبان میں جھانکنا ہے، اپنے ارد گرد دیکھنا ہے، اپنے گلی محلے کا ہم نے محاسبہ کرنا ہے، کیونکہ اب نبی کوئی نہیں آنے والا، اب نبی کے امت
امتیوں کی یہ ذمہ داری ہے, کیونکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا لا نبی ابادی, اب میرے پاس کوئی نبی نہیں آئے گا, اب نبی کے جانشینوں کا, اب نبی کے امتیوں کا یہ فریضہ ہے, یہ ان کا حق بنتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات کو سیکھیں, اور سیکھنے کے بعد سب سے پہلے ان کو اپنے جسموں پر لاگو کریں, اپنے گھر میں لاگو کریں, اس کے بعد ان کو پوری دنیا کے اندر پھیلانا شروع کر دیں, کیونکہ یہ فریضہ اب ہر امتی کا ہے. ہم نے یہ سوچ لیا کہ یار یہ کام تو صرف مولویوں کا ہے, نہیں میرے بھائی, یہ فریضہ, یہ عمل, یہ کام ایسا ہے, آسمان والے رب نے قرآن میں فرمایا تم تو خیر امت, تم بہترین امت ہو, تمہیں بہترین امت ہونے کا شرف کون عطا کر رہا ہے؟ آسمان والا رب شرف دے رہا ہے. کن تم خیر امت, تم بہترین امت ہو. اب کرنے والے کچھ کام ہیں, تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. حضرات ہم یہ سوچتے ہیں کہ یار یہ کام تو مولویوں کے ہیں, یہ کام تو انبیاء کے کرنے والے ہیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے, یہ کام واقعتاً انبیاء کے کرنے والے ہیں, لیکن میرا رب یہ چاہتا ہے کہ انبیاء کے مشن کو ہم نے فوت نہیں ہونے دینا, انبیاء کے مشن کو ہم نے ڈیلر نہیں ہونے دینا, کیونکہ رب نے وعدہ کیا نا کہ یہ قرآن ہم نے اتارا ہے, ہم ہی اس کی حفاظت کا ذمہ لیتے ہیں. قیامت کی دیواروں تک اس میں تحریف کرنے والے, اس میں رد و بدل کرنے والے, اس کے اندر غلطیاں نکالنے والے, وہ خود تو غلط ہو سکتے ہیں, وہ زمین سے مٹ تو سکتے ہیں, پر اس قرآن کی ایک زبر زیر میں فرق نہیں کر سکتے. بہترین امت ہو, تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اب تمہارا کرنے کا کام یہ ہے کہ نکلو, لوگوں کو نیکی کا حکم دو, برائی سے منع کرو. حضرات آپ قرآن کو پڑھ لیں, آپ حدیث کو پڑھ لیں, آپ تاریخ کا مطالعہ کر لیں, پہلی قومیں جتنی بھی گزری ہیں ہم نے سنا ہے کسی قوم پر اللہ نے پتھروں کی بارش کر دی, کسی قوم پر اللہ نے تیز آندھیوں کا طوفان بھیج دیا, عذاب کی شکلیں سنیں, کسی قوم پر اللہ نے ٹڈیوں کا عذاب بھیج دیا, کسی قوم پر اللہ نے خون کا عذاب بھیج دیا, برتن میں پانی ہوتا تھا پکڑتے تھے پینے کے لیے, دیکھتے تھے تو خون ہے, کسی کے اندر اللہ احکم الحاکمین نے مینڈک کا عذاب بھیج دیا, کسی کے اندر اللہ نے تیز آندھی اور طوفانوں کا عذاب بھیج دیا, اور کئی تو ایسے بدبخت تھے کہ آسمان والے رب کی نظر میں وہ قوم اتنی گندی تھی, اتنی بری تھی, رب کو اس قدر ناراض کیا تھا کہ رب نے فرشتوں کو حکم دیا جبریل جاؤ, یہ جس خطے میں رہتے ہیں, جس زمین کے ٹکڑے میں رہتے ہیں, جہاں پہ یہ رہتے ہیں, پوری کی پوری زمین کو یہاں سے اٹھاؤ, آسمان کی طرف لے کے جاؤ, اور آسمان کی بلندیوں پہ لے جا کے ان کو الٹا زمین کے اوپر پھینکو, اوپر سے پتھروں کی بارش برسا دو. حضرات قوموں پر عذاب آئے, ہم نے قرآن بھی سنا, ہم نے حدیثیں بھی سنی, ہم نے واقعات بھی سنے, قوموں پر آئے ہوئے عذاب بھی سنے, قوموں پر رب کے انعامات بھی سنے. حضرات کبھی غور کیا ہے کہ اتنے اتنے بڑے عذاب اگر ان پر آئے ہیں وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے؟ رب نے ایک نظام بنایا ہے. یہاں پہ رک کے آپ کے ذہن میں ایک بات اور ذہن نشین کر دوں آپ کو, کہ یہ مت سمجھیے گا کہ یہ لوگ رب کو ماننے والے نہیں تھے, یہ لوگ بھی رب کو ماننے والے تھے. فرق صرف اتنا ہے کہ رب نے ایک وعدہ کیا تھا کہ رب کو اگر مانتے ہو, رب کو اگر جانتے ہو, رب کو اگر پہچانتے ہو, اگر واقعتاً ہی تم اس رب پر ایمان لے کے آتے ہو, اس رب کو مانتے ہو, تو پھر ویسے ماننا ہے جس طرح میرے نبیوں نے تمہیں بتایا, جس طرح میرے نبی تمہیں زندگی گزارنے کا طریقہ اور سلیقہ بتائیں گے, اس انداز میں تم نے اپنے رب کو ماننا ہے. یہ لوگ رب کو مانتے تھے لیکن اپنی مرضی کے مطابق مانتے تھے, یہ لوگ رب کو مانتے تھے اپنی مرضی اور اپنی سوچ اور فکر کے مطابق مانتے تھے, جس طرح طور و طریقہ انبیاء ان کو سکھاتے تھے کہ ایسے رب کے قریب ہونا ہے, ایسے رب کو ماننا ہے, کتوں کو چھوڑ کے رب کو ماننا ہے, لات ملات عزی کی پرواہ نہیں کرنی, اس لیے اس سیدھے راستے پہ آ کے رب کو ماننا ہے. ان لوگوں نے رب کو تو مانا لیکن انبیاء کی بات کو, انبیاء کے طریقے کو نہیں مانا. رب نے بڑے بڑے عذابوں کی لپیٹ میں ان پوری کی پوری بستیوں کو لے کے قیامت کی دیواروں تک جب جب قرآن پڑھنے والے قرآن پڑھتے رہیں گے, ان کے ذہن میں یہ باتیں آتی رہیں گی, عقل مند انسان اسے سمجھ لیتا رہے گا, سمجھتا رہے گا اور اسے سبق سیکھتا رہے گا, وگرنا اللہ نہ کرے. قرآن نے اعلان کیا کہ وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت میں زندگی گزارتے ہیں, قریب ہیں کہ اللہ ان کو دنیا میں کسی بڑے فتنے میں مبتلا کر دیں کہ عقل قیامت کو ان کے لیے دردناک قسم کا عذاب تیار کر دیں.
अल्लाह का हक मेरा सब को महफूज फरमाए। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जैसी अजीम हस्ती, जंग तबूक का मौका है, नबी अलैहिस्सलाम ने वक्त से पहले एक खबर सुना दी। आका अलैहिस्सलाम क्या बयान करते हैं, अब यहाँ पे ये किसी के दिल में ना आए कि वक्त से पहले नबी अलैहिस्सलाम खबर दे रहे हैं। नबी को गैब का इलम है? नबी को गैब का इलम नहीं। गैब का इलम किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात के पास है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बता दिया जाता था वो गैब नहीं होता, जो चीज बता दी जाए वो गैब नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही की गई, वही की कुछ किस्में हैं कि क्या कि नबी अलैहिस्सलाम पर जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से कोई पैगाम लेके आए, या नबी अलैहिस्सलाम आका अलैहिस्सलाम को ख्वाब में कोई चीज दिखा दी गई हो। नबी का ख्वाब भी वही की एक शक्ल होता है। नबी अलैहिस्सलाम के दिल में किसी बात को डाल दिया गया हो, जिसको कहते हैं इल्का करना, ये इल्का रब की तरफ से होता है। नबी अलैहिस्सलाम के जहन में कोई बात आई हो और सारे लोग उस पर मुत्तफिक हो गए हो, इज्तिमाई शक्ल, ये सिर्फ नबुव्वत का जमाना। उसके बाद आज हम सारे अगर किसी बात पर मुत्तफिक हो जाएं और ये समझें कि यार ये भी दीन का हिस्सा है, ये भी वही की एक किस्म है, नहीं। जिब्रील अलैहिस्सलाम दो मरतबा नबी अलैहिस्सलाम के पास अपनी असली शक्ल में आए, एक गारे हिरा में और दूसरा सिदरतुल मुंतहा, जब नबी अलैहिस्सलाम को मेराज करवाई गई। ये दो मौके हैं कि जब जिब्रील अलैहिस्सलाम अपनी असली शक्ल में आए, और हालत क्या है, जमीन से लेके आसमान तक जितना खड़ा है उनके परों से भरा हुआ। कभी फरिश्ता वही लेके आता, हजरत यहया कलमी नबी अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं, कभी उनकी शक्ल में आते और नबी अलैहिस्सलाम से बातचीत होती, अल्लाह का पैगाम दे दिया जाता। हजरत ये सारी की सारी वही की शक्लें हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने जंग तबूक का मौका है, आका अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, ऐ मेरे लोग, ऐ मेरे सहाबा, ऐ बस्ती के रहने वालों, आज रात एक तेज तूफान आएगा, जब वो तूफान आ जाए उस वक्त तुम में से कोई अपने पाँव के ऊपर खड़ा ना हो, जो खड़ा है वो बैठ जाए, जिसकी सवारियां बंधी हुई नहीं है, जिसकी सवारियां खुली हैं, उनको वो अपनी सवारियों को बांध ले, उनकी नुकेलों को थाम ले, तुम में से किसी की सवारी भी खड़ी ना हो, तुम में से कोई इंसान भी खड़ा ना हो, वो आंधी और तूफान आने वाला है। नबी अलैहिस्सलाम ने खबर दी, न जाने एक सहाबी के दिल में क्या बात आई, किसके दिल में, सारे बोले जरा किसके दिल में, सहाबी के दिल में। ये वो सहाबा है जिनके मुतल्लक कहा गया कि तुम सारी की सारी जिंदगी सोना चांदी अल्लाह के रास्ते में सदका और ज़कात करते रहो, मेरे एक सहाबी का मेरे पास सिर्फ एक लम्हे के लिए खड़े होना, कोई अमल नहीं करना, सिर्फ खड़े होना, तुम्हारी पूरी जिंदगी का सदका और ज़कात करना, इसका मुकाबला नहीं कर सकते। सहाबी के जहन में पता नहीं न जाने क्या बात आई, तूफान आया, ये सहाबी खड़े हो गए। आसमान वाले रब ने हवा को भेजा था, उस हवा ने इस सहाबी को उठाया और बनु तय कबीले की पहाड़ियों पे जाके इसको गिराया, हड्डियां चकना चूर हो गई। हजरत मैंने और आपने यहाँ पे कुछ सीखना है, अगर सहाबी पर रब की पकड़ आ सकती है तो हम किस बात की बोली, हम किस बात की बोली है, सबब क्या बनी सजा की, हवा ने उठाया क्यों, सजा क्यों मिली, बनु तय कबीले की पहाड़ियों पे जाके फेंक दिया गया, जिस्म की हड्डियां टूट गई है, वजह क्या बनी। नबी अलैहिस्सलाम का हुक्म था कि इस तूफान में किसी ने खड़े नहीं होना, सहाबी खड़े हो गए, मुखालफत हो गई, दुनिया में तकलीफ और मुसीबत में अल्लाह ने उतरा करके रख दिया। हजरात आज सैलाब आते हैं, जलजले आते हैं, तूफान और आंधियां आती हैं, मूसलाधार बारिशें होती हैं, बेमौसमी बारिशें होती हैं, और बारिशों का भी कोई आलम नहीं कब शुरू हो जाए, किस वक्त खत्म हो जाए। सैलाबी सारी सूरत हाल हम सब के सामने है। हजरात ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से है कि हमने अपने रब की बहुत ज्यादा मुखालफतें कर ली, हमने अपने रब को नाराज इस कदर कर लिया। वो रब चाहे तो जमीन को क्या हुक्म नहीं दे सकता कि ऐ जमीन तू तो अपना पानी निकल जा, अपना पानी समेट ले, ऐ आसमान तू थम जा, क्या वो रब हुक्म नहीं दे सकता। पर अफसोस है कि इतना कुछ होने के बावजूद भी हमने अपनी हालतों को नहीं बदला। अगर हम कारोबार कर रहे हैं जिस तरह पहले टंडी मारते थे,
जिस तरह पहले हम रेट बढ़ा चढ़ा के अपनी अशिया को फरोख्त करते थे, बेचते थे, खरीदते थे, आज उसे कई गुना मामला आगे निकल चुका है। आप कहेंगे कोई मिसाल दे के बात समझाए, शायद समझ में आ जाए। सैलाब जिस दिन आया था ना, उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाइयों ने जब लोगों के लिए खेमों का इंतजाम किया था, उस वक्त खेमा, एक खेमा 3504,000 का था, आज वो खेमा 12,000 का मिल रहा है। हम कहां भी खड़े वो लोगों, वो गैर मुस्लिम जब उनके इलाकों में रब की कोई आफत आती है, मुसीबत आती है, वो रब का अजाब आता है, उनकी चीजें तो सस्ती हो जाया करती हैं। बेशक वो हमारे लिए आइडियल नहीं है, हमारे लिए नमूना नहीं है, हमारे लिए आइडियल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत, आज मुसलमानों की कैफियत ये है, मुसलमानों का आलम ये है, चाहिए तो ये था कि इज्तिमाई तौर पर दुआएं की जाती, चाहिए तो ये था इज्तिमाई तौर पर रोया जाता, और नूर नबी उनकी बस्ती पर अजाब आया था तो क्या उन्होंने महंगाई कर दी थी? क्या किया था उन्होंने? लोगों ने अपने आप को अपने रिश्तेदारों से अलग कर दिया, माँ ने बेटे को अलग कर दिया, माँ खुद अलग हो गई, बाप अलग हो गया, बच्चे अलग हैं, हर कोई अलग अलग है। माँ बेटे की जुदाई में और रब के अजाब को देख के रो रही है, बेटा माँ की जुदाई में रो रहा है, माँ पकड़ नहीं रही, सारे सारों के दार रो रहे हैं, और वो रब की तरफ किया हुआ है, आसमान की तरफ किया हुआ है, और जुबानों पर क्या है, अल्लाह हमारे हाल पे रहम कर दे, अल्लाह आए हुए अजाब को दूर कर दे, अल्लाह हम तुझसे तौबा करते हैं, इस्तिगफार करते हैं, माफी मांगते हैं, आया हुआ अजाब अल्लाह ने इनकी शहादत को देख के, तौबा और इस्तिगफार वाले अमल को देख के आए हुए अजाब को अल्लाह ने हटा के रख दिया। मैं और आप अपने गिरेबान में जाके जिस दिन से ये मामला हुआ है, क्या हमने तौबा की है? हमने इस्तिगफार किया है? कभी हाथ उठा के उनके लिए दुआ की है? आसमान वाले रब ने फरमाया कि नबी की इताअत में जिंदगी गुजारनी है, नबी की फरमा बरदारी में जिंदगी गुजारनी है। हजरत सही मुस्लिम की रिवायत है, अका अलैहि सलातो सलाम एक आदमी को देखते हैं, तो जो है ना, बात समझ में आ रही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा, वो अपने बाएं हाथ से खाना खा रहा है, किस हाथ से बोलो, बाएं उल्टे हाथ से खाना खा रहा है। हमारे नबी ने हमारी तरबियत क्या की है, कुल भी अभी नहीं कर, जब खाना खाना स्टार्ट करना है, कुल बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह क्या कि खाना स्टार्ट करना है, कुल भी अमीनी का अपने दाएं हाथ से खाना है, वो कुल मिम्मा यली का अपने आगे अपने सामने से खाना है, किसी के आगे से भी नहीं उठाना। तरबियत की है नबी अलैहिस्सलाम ने, आदाब सिखाए हैं नबी अलैहिस्सलाम ने। नबी अलैहिस्सलाम ने देखा बंदा उल्टे हाथ से खाना खा रहा है, अका अलैहिस्सलाम वक्त के नबी होने के बावजूद खुद उसके पास चल के गए और जाके कहते हैं कुल भी अभी नहीं कर, दाएं हाथ से खाओ। अब इसने आर महसूस की, इसके कबीले के खानदान के लोग मौजूद थे, नबी अलैहिस्सलाम को ये वैसे नहीं मानते थे, ज़हन में ये आया कि अगर आज मैंने मोहम्मद जो प्यार करने वाले ना वो दूर बढ़े, मोहम्मद अगर मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान ली, इलाके वाले तुम्हे कबीले खानदान वाले क्या सोचेंगे, हमारा सरदार बड़ा फिरता है, इसको खाने पीने की तमीज नहीं है। झूठ बोल दिया, कहता ला अस्तदीअ, मेरा दाया हाथ काम नहीं करता, झूठ बोला। नबी अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि कुल भी अमीनी का दाएं हाथ से खाओ, कहता ला अस्तदीअ, मैं ताकत नहीं रखता, मेरा दाया हाथ काम नहीं करता। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला अस्तदीअ, क्या तू ताकत नहीं रखता, लस्ता जा तू जा, फिर ताकत हो ही ना। सहाबी इस हदीस को बयान करने वाले, रावी इस हदीस के बयान करने वाले, वो बयान करते हैं उसी मौके पर आसमान वाले रब की पकड़ आई, इसका दाया बाजू शल हो गया, हालत ज्यादा हो गया, जब तक ये इंसान मर नहीं गया, हमने अपनी आंखों से देखा है, मरते दम तक ये इंसान दोबारा अपने उस हाथ को अपने मुंह की तरफ ले जा ही नहीं सका। कुरान ने क्या ऐलान किया, अल्लाह ने
हुक्म दिया, इन्नमा जुइनल इमाम लियुक्तम बिही, इमाम इसलिए बनाया जाता है कि ताकि तुम उसकी इत्तिदा करो, उसकी पैरवी करो। और जो इमाम की इत्तिदा नहीं करेगा, जो इमाम की पैरवी नहीं करेगा, कोई भी रुकन इमाम से पहले अदा करने की कोशिश करेगा, उसने पहले रुकू कर लिया, या रुकू से पहले सर उठा लिया, या पहले सजदे में जाने की कोशिश की, या सजदे से पहले उसने सर उठा लिया। इत्तिदा किसे कहते हैं? पीछे पीछे चलने को। इताअत किसे कहते हैं? पीछे पीछे चलने को। फरमाबरदारी किसे कहते हैं? पीछे पीछे चलने को। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नमा जुइला इमामु लियुक्तमा बिही, इमाम इसलिए बनाया गया ताकि तुम उसकी पैरवी करो, उसके पीछे पीछे चलो। अगर कोई इंसान ऐसा नहीं करता, इमाम की मुखालफत करता है, तो आसमान वाले रब ने नबूवत वाली ज़ुबान से ये ऐलान करवाया, अय युहब्बिरुल्लाहु रअसहु रअस हिमारिन औ सूरतहु सूरत हिमारिन, के करीब है कि अल्लाह उस बंदे की शक्ल को गधे की शक्ल में बना दे, या उस बंदे के सर को गधे के सर में कन्वर्ट कर दे। दमिश्क के अंदर एक इंसान कहता था, भला ये कैसे हो सकता है, भला ये कैसे हो सकता है कि किसी बंदे का सर गधे का सर बना दिया जाए, किसी बंदे की सूरत को गधे की सूरत में कन्वर्ट कर दिया जाए। मैं करके देखता हूँ, होता है कि नहीं। उसने इमाम से पहले सर उठाने की कोशिश की, अल्लाह ने वहीं पे उसके सर को गधे का सर बना दिया। मुहद्दस कहते हैं मैं खुद गया, मैंने उस इंसान को देखा। अब इस इंसान ने अपने चेहरे को लपेटा हुआ है और हर वक्त लपेट के रखता है। मुहद्दस कहते हैं मैंने उसको जाके पूछा आखिर वजह क्या है, तो हमेशा अपने चेहरे को छुपा के रखता है, अपने सर को ढक के रखता है, सबब क्या है? कहते हैं ये रब ने मेरे ऊपर अज़ाब भेजा था, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस की मुखालफत की थी, अकाली सलाम का हुक्म था कि इमाम की इब्तिदा में अपनी नमाजों को अदा करना है, मैंने इमाम से मेरे सर को उठाया, अल्लाह ने मेरा सारे बदल के रख दिया। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इंसान इल्म सीखने के लिए अपने घर से निकलता है, नौरानी फरिश्ते उसके कदमों के नीचे अपने पर बिछाते हैं। मन सलक तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मा सहलल्लाहु बिही तरीकन इलल जन्नत, एक तो ये इनाम है कि अपने घर से अभी निकला है, इल्म को सीखने के इरादे से, इल्म को सीखने की गरज से, अल्लाह इसके लिए इसके रास्ते को आसान कर देते हैं, इसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देते हैं। وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَزَعُ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ الْعِلْمِ رِزْقًا بِمَا يَطْلُبُ, इल्म हासिल करने के लिए अपने घर से निकला है, आसमान वाले रब ने फरिश्तों की ड्यूटियां लगा दी, ये मेरा बंदा छोटा सा बंदा है या बड़ा बंदा है, ये मेरे नबी के दीन को सीखने के लिए, ये मेरे कुरान और हदीस को सीखने के लिए अपने घर से निकला है, इसके कदम जमीन पर नहीं लगने चाहिए, ऐ नूरानी फरिश्तों इसके कदमों के नीचे अपने नूरानी पर बिछा दो। नबी अलैहि सलाम के दी समय लगे, एक बंदा उठा पागल और मजनू किस्म का, क्या कहता है, आज मैं लोहे की जूती पहन के जाऊंगा, क्या करूंगा, हदीस का मजाक, आज लोहे की जूती पहन के जाऊंगा, और फरिश्ते जो मेरे पांव के नीचे अपने पर भी जाते हैं ना, आज उनको अच्छी तरह रोंद रोंद के तस्बीह करूंगा। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह हमें इस तरह के अल्फाजों से महफूज फरमाए। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया इल्म को सीखने के लिए बंदा अपने घर से निकलता है, इसका ये अमल, इसकी ये अदा, इसकी ये नेकी रब को इतनी पसंद आती है, फरिश्तों को हुक्म दे दिया जाता है अपने नूरानी पर इसके कदमों के नीचे बिछा दो, इस पागल और मजनू ने उस हदीस का मजाक बनाया, आज लोहे की जूती पहन के जाऊंगा, फरिश्तों के परों को सख्ती करूंगा, उनको अच्छी तरह मसलूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये अभी इरादा करके अपने कदमों पर खड़ा ही हुआ है, इसने लोहे की जूती पहनी है, फौरन से इसकी दोनों टांगे शल हो गई, मरते जब तक तुम्हारा ये अपने कदमों पर खड़ा नहीं हो सकता। हजरात आज हम भी बड़े बड़े गुनाह करते हैं, बड़ी बड़ी मुखालफतें कर जाते हैं। माजद के साथ कुछ भाई बैठे हैं अभी, जिन्होंने अपने अपने टांगों को ऐसे पकड़ा हुआ है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान खुदवा ऐसे बैठने से मना फरमाया, अल्लाह ताला आपकी जिंदगी में बरकत अता फरमाए, हम सबको मुआफ करके अल्लाह हमसे राजी हो। और पीछे कुछ ये 18-20 साल के बूढ़े भी बैठे हुए हैं, इनसे गुजारे जरा थोड़ा थोड़ा आगे हो जाए, एक लगा के भी बैठना है। जुमे के आदाब हैं, सीखने चाहिए, अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। हजरात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम में से कोई बेदार हो, जब तुम में से कोई अपनी नींद से जागे,
जब तुम में से कोई बेदार हो, जब तुम में से कोई जाके उसको सबसे पहले करने का जो काम नबी अलैहिस्सलाम ने बताया ना, वो ये है कि वो अपने हाथों को धोए, पहले अपने हाथों को धोए, उसके बाद अगर उसने किसी बर्तन को पकड़ना है बर्तन पकड़ ले, किसी और चीज को हाथ लगाना है फिर किसी और चीज को हाथ लगाए, उसने वुजू करना है वुजू करने से पहले वो सुन्नत समझ के हुक्म समझ के नबी अलैहिस्सलाम का पहले वो अपने हाथों को धोए, उसके बाद वो पानी वगैरह को हाथ लगाए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसकी रीजन बताई, ऐना बात अतिया तो हो, तुम रात को सोए होते हो, तुम्हें क्या पता कि तुम्हारे हाथ ने रात किस हालत में गुजारी और कहां में गुजारी। एक हदीस का मजाक बनाने वाला उठा, बदल हाथ ने किधर रात गुजारी, मेरे नाल ही रहेगा, मेरे साथ ही होता। हदीस का मजाक, नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म की नाफरमानी, उठा है अगले दिन देखने में क्या मिला, अजाब देखें, हदीस का मजाक करने वाले की पकड़ देखें। जब रब पकड़ने पे आता है ना तो फिर रब की लाठी पे आवाज होती है। हदीस का मजाक बनाया था, बोलिए मेरा हाथ तो मेरे साथ ही होता है, इसने कहां पे जाना है, हाथ होने की क्या जरूरत है, मेरे साथ ही तो था। अगले दिन जब ये अपनी नींद से जागा बेदार हुआ तो देखने में क्या मिला, इसका बाया हाथ इसकी पुश के अंदर घुसा हुआ है, इसका बाया हाथ इसकी पुश के अंदर घुसा हुआ है। रब ने बता दिया, ऐ देख तेरा तेरा हाथ गुजार गया है। इंसान सोया होता है पता ही नहीं होता, कभी कहीं हाथ लग गया कभी कहीं हाथ लग गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत बताई है, मसलहत बताई है कि जब तुम अपनी नींद से बेदार होते हो जागते हो सबसे पहले अपने हाथों को अच्छी तरह धो लो, उसके बाद किसी और चीज को हाथ लगाओ। आसमान वाले रब ने ऐलान किया, बल यज़रे लदीने युकालिबुना अमरी तुसीबहुम फितरा अव युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। हज़रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम कोई जानवर खरीद लो, जब तुम कोई जानवर खरीद लो और खरीद के अपने घर ले जाओ, उसको चारा वगैरह खिलाओ और उसके बाद उसका दूध धो लो और उसके बाद तुम्हारा माइंड चेंज हो जाए कि यार जानवर मुझे पसंद नहीं आया मैंने वापस करना है, तो जिस इंसान से लिया है उसको वापसी करते हुए एक सांप उसको वापस करना है, वो जौ का हो जाए वो गंदम का हो जाए एक सांप। ये इसलिए कि आपने उसके जानवर को इस्तेमाल किया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने इस हदीस के रावी हैं, और जब ये खबर सुनाई गई अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने लोगों को बात किया तो लोग अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नाऊज बिल्लाह पागल और मजनू कहना शुरू हो गए। ये वो सहाबी हैं जिन्होंने मेरे और आपके पीरों मुर्शिद की सबसे ज्यादा हदीसों को नोट किया है दर्ज किया है। लोगों ने कहा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अबू हुरैरा को अकल नहीं रही, अबू हुरैरा को समझ नहीं आती, अबू हुरैरा का हाफिज़ा कमजोर हो गया, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। एक बंदे ने ऐसे किया, बातें करके अपने घर में चला गया, रात को एक सांप उसकी छत से निकलता है और उसको डसता है और छोड़ता तब है जब उसका काम तमाम हो जाता है। हजरत नबी अलैहिस्सलाम के हुक्म के ना फरमाने की सजा रब दुनिया में भी दे देता है, इंसान दुनिया में भी पकड़ा जा सकता है। आज हम देख रहे हैं और हमारी जुबानों पर पता ही क्या है, रब का अज़ाब, लोग डूब रहे हैं लोग मर रहे हैं, कितने लोग मर गए कितने लोग घरों से बेघर हो गए, हकीकत है हकीकत है, रब की पकड़ है। लेकिन ये पकड़ आई क्यों, ये पानियों का निजाम चलाने वाला जो रब है इसने इस तरह पानियों को मोड़ा क्यों, सबब क्या बना है, रीजन क्या है। हजरात आज हम कुरान और हदीस को छोड़ बैठे हैं, आज हम अपने रब के दर को छोड़ बैठे हैं। आसमान वाले रब ने ऐलान किया ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी बिमा कसबत अयदीन नास लियुज़ीकहुम बादल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। और दुनिया वालों खुशकी में तरी में फसाद जाहिर हो चुका है, बिमा कसबत अयदीन नास इस वजह से जो लोगों ने अमाल किए हैं। आज मैं और आप अपने अमाल की तरफ गौर करें, क्या हमारे अमाल ऐसे नहीं है कि अल्लाह के अजाब हमारे ऊपर आने शुरू हो जाए, क्या हम इस काबिल अपने आप को बना चुके हैं कि रब की जन्नत के लिए हमारे लिए ऐलान कर दिया जाए। हमारे अमाल वाकई आज ऐसे हो चुके हैं कि रब के अजाब हमारे ऊपर आने शुरू हो गए, खुशकी और तरी में फसाद जाहिर हो चुका है, बीमार कसबत अयदीन नास उस वजह से जो लोगों ने कमाया है
لِيُزِيقَهُمْ بَعْدَ الَّذِي عَمِلُوا تاکہ رب ان کو ان کے عملوں کا مزہ چکھائے۔ آج ہم اپنے اعمال کا مزہ چکھ رہے ہیں۔ سیلاب آئے ہیں آج ہمارے ذہنوں میں ہے، اوئے اوئے رب کا ظلم دیکھیں، استغفر اللہ، رب نے عذاب بھیج دیا ہے۔ آسمان والا رب کہتا ہے مما کان ربک لیہلک القرا بظلم واہلھا مصلحون، تو تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا، تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا، واہلھا مصلحون، بلکہ اس کے رہنے والے اپنی اصلاح نہیں کرتے تھے، اس کے رہنے والے ظالم لوگ تھے۔ تمہارا رب وہ کیا، اس کو کیا فائدہ ہوگا لوگوں کو عذاب دے کے؟ تمہارے رب نے قرآن کے اندر جو باتیں کر دی ہیں وہ سچی ہیں کہ تمہارا رب نہیں چاہتا کہ تمہارے اوپر عذاب لے کے آئے۔ حضرات، صحیح مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ۔ آج صورتحال ہم سب کے سامنے ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، میڈیا تو بتا رہا ہے 900 بندہ مر گیا، 1000 بندہ مر گیا، اور اس سے کئی زیادہ لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے، کئی اس سے زیادہ لوگ جن کے گھر پانی کے ساتھ پانی بن گئے، شرابی ریلے ان کے بچوں کو بہا کے لے گئے، کئیوں کی بیویاں نہیں ملی، کئیوں کے باپ نہیں ملے، سب کچھ کئیوں کا ختم ہو گیا، برباد ہو گیا۔ آپ دیکھتے ہیں لوگوں کی ہچکیاں بن جاتی ہیں، بات کرتے کرتے ان سے بات نہیں ہو پاتی، آنسو اتنے نکلتے ہیں کہ بہتی ہوئی بارش میں بھی ان کے آنسوؤں کو انسان دیکھ سکتا ہے، اپنے گھروں سے بے گھر ہو گئے، آج ان کے سروں پر چھت نہیں ہے، آسمان کی چھت کے علاوہ ان کے پاؤں کے نیچے مارول نہیں ہے، ان کے پاؤں کے نیچے کیچڑ ہے یا سیلابی ریلے ہیں۔ حضرات، سبب اس کا صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم نے اپنے رب کو ناراض بڑا کر لیا۔ دو باتیں کہ ایک، عذاب کیوں آتے ہیں، ہمارے اوپر آفتیں کیوں آتی ہیں، مصیبتیں کیوں آتی ہیں، ہم نے یہ ساری باتیں بھی سماعت فرمانی۔ جب بندہ اللہ کے رسول کی مخالفت کرے گا، جب بندہ اللہ کی حدوں کو پامال کرے گا، جب بندہ اللہ سے دور ہو جائے گا، جب انسان دنیا کی فانی چیزوں کے اندر اپنے آپ کو اتنا مگن مصروف اور مشغول کر لے گا، جب انسان اس فانی دنیا کی چیزوں سے اس قدر محبت کرنے لگ جائے گا کہ اپنے خالق حقیقی کو بھول جائے گا، اپنے خالق حقیقی سے اپنے ناطے اور تعلق کو کٹ آف کر لے گا، تو پھر رب کے عذاب آنا شروع ہو جائے گا۔ عذاب، ایک چیز جو آج میں نے آپ کو سمجھانی تھی کہ عذاب کیوں آتے، رب کی آفتیں مصیبتیں اور پکڑیں کیوں آتی ہیں، اور دوسری بات کہ جب یہ معاملہ ہو جاتا ہے، جب یہ گرفت ہو جاتی ہے، جب کسی مسلمان پر سختی والا معاملہ، پریشانی والا معاملہ آ جاتا ہے، تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے لیے دوسرا کرنے والا جو کام بتایا ہے وہ کیا ہے؟ ایک تو ہے کہ ہم استغفار کریں، اس کے ساتھ ساتھ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تیرا کروڑ ہاں مرتبہ شکر ہے کہ آج ہمارے سروں پر لینٹر کی شکل میں چھتے موجود ہیں۔ حضرات، قدر جاننی ہے تو آپ بلوچستان، فاضل پور اور راجب پور کے علاقے کی طرح سیر کر کے وزٹ کر کے آئے ذرا کہ ان لوگوں کی کیفیت کیا ہے کہ جو اپنے آپ کو طوفان اور آندھی اور بارش سے بچانے کے لیے پوری کی پوری فیملی ایک چار پائی میں بیٹھی ہے اور اوپر ایک بڑا سا شاپر اوڑا ہوا ہے۔ کیا ہمارے، اللہ نہ کرے کروڑ ہاں مرتبہ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے، کیا کبھی ہمارے ساتھ کچھ اس طرح کا معاملہ ہوا ہے؟ ہم بارش میں نکلے ہوں، چھتری ہمارے پاس ہو کے ہوا چل رہی ہو، چھتری ہم پہلے سے ہو جائے، چھتری ٹوٹ جائے، اس وقت ہماری صورتحال کیا ہوتی ہے؟ فل پریشانی کا عالم ہوتا ہے۔ اور جن کے پاؤں کے نیچے سیلابی ریلے ہیں، اوپر آسمان بارش برسا رہا ہے اور سر پہ چھت نہیں ہے، پاؤں کے نیچے زمین نہیں ہے، ان لوگوں کی صورتحال کیا ہوگی؟ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میری اور آپ کی تربیت کی ہے، جو ہم سب کو سکھایا ہے، وہ یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دنیا میں رہ کے کسی مسلمان کی، کسی مومن کی ضرورت کو پورا کر دیتا ہے، کسی پریشانی کو دور کر دیتا ہے، نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، کل قیامت کا دن ہوگا، بڑی پریشانی ہے، بڑی سختیاں ہیں، بڑی آزمائشیں ہیں، بڑی تنگیاں ہیں، لیکن وہ بندہ جس نے دنیا میں رہ کے کسی مسلمان کی، کسی مومن کی پریشانی کو دور کیا، کل قیامت کے دن اللہ اس کی پریشانیوں کو اسے دور کر دے گا۔ اور دوسری حدیث، سلسلہ
अहादीस सहीहा के अंदर रिवायत मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नीचे अगर जगह नहीं है तो भाई ऊपर चले जाएं, ऊपर की हाल में जगह मौजूद है, ये सीढ़ियां सामने जा रही है, ऊपर की हाल में आप तशरीफ ले जाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने सवाल किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तवज्जो की जरूरत है, आखिरी बार नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह को कौन लोग महबूब है, कौन से ऐसे लोग हैं जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है? क्या कभी इस तरह का सवाल मेरे और आपके दिल में आया? कभी ज़हन में इस तरह के सवाल ने जगह बनाई? क्या इस तरह की कभी हमारे अंदर फिक्र और सोच पैदा हुई है कि यार वो कौन से लोग हैं जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है, जो अल्लाह को महबूब है, मैं अपने अंदर देखूं क्या वो कमालियां, क्या वो खूबियां, क्या वो खसलतें मेरे अंदर हैं, क्या मेरे अंदर वो नेक काम हैं कि जिनके करने की बदौलत आसमान पर आलम मुझसे मोहब्बत करने लग जाए? क्या कभी हमने सोचा? सहाबी ने सवाल किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वो इंसान जो किसी दूसरे इंसान को फायदा देता है, अल्लाह उस बंदे से मोहब्बत करते हैं। वो इंसान जो किसी की तकलीफ को दूर कर दे, किसी की परेशानी के वक्त उसके काम आ जाए, आसमान वाला रब उससे मोहब्बत करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो इंसान जो किसी भूखे को खाना खिला दे, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था ना, अय्युहन नास अफशु सलाम अक्रिमु तआम सल्लु बिललैलि व नहारु नियाम तदखुलुल जन्नत बिसलाम, और लोगों सलामती से जन्नत में जाना चाहते हो, कुछ काम कर लो, सलाम काम कर लो, सिला रहमी कर लो, लोगों को खाना खिलाओ, उस वक्त नमाज पढ़ो जब लोग सो रहे हो, तुम सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ। ये चार काम बताए सलामती के साथ जन्नत में दाखिल होने के लिए। और यहाँ पे भी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो इंसान जो किसी भूखे को खाना खिला देता है, जो किसी को खाना खिलाता है, किसी की जरूरत किसी की परेशानी को दूर कर देता है, उसकी जरूरत को पूरा कर देता है, ये वो इंसान है जिससे अल्लाह मोहब्बत करते हैं। और नबी अलैहिस्सलाम ने इसी मौके पर फरमाया था, मैं किसी मुसलमान के साथ जाके चल के उसकी जरूरत को पूरा कर दूं, मुझे इस बात से ज्यादा फख्र है, मुझे इस बात से ज्यादा फजीलत वाला ये अमल लगता है कि मैं एक महीना मस्जिद नबवी के अंदर इतकाम करूं। एक महीना मस्जिद नबवी के अंदर इतकाम करने से अफजल कि मैं किसी दूसरे मुसलमान की जरूरत को पूरा कर दूं, किसी दूसरे मुसलमान की परेशानी को दूर करने के लिए उसके साथ चला जाऊं, उसकी परेशानी को दूर करने के लिए उसका साथ दे दूं, मुझे मस्जिद नबवी में एक महीना इतकाम करने से ज्यादा फजीलत वाला लगता है। नबी अलैहिस्सलाम पर जो कुरान आसमान वाले रब ने उतारा, उसकी सूरत मरियम की एक आयत का छोटा सा टुकड़ा और आखिरी बात करके इजाजत चाहता हूँ, वहीं मिनकुम इल्ला फारिदुहा काना अला रब्बिका हतमन मक़दिया। आसमान वाले रब ने जहन्नम के ऊपर एक पुल बनाया है जिसको क्या कहा जाता है, पुल सिराज, जो हमारे सर के बाल से बारीक है और तेज धारी तलवार से तेज है। हक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लोग डगमगा रहे होंगे, लोग कट कट के जहन्नम के अंदर डाले जा रहे होंगे, अपने गुनाहों की वजह से इनको जहन्नम की आग में फेंका जा रहा होगा। हर किसी ने अंबिया से लेके आदम अलैहिस्सलाम से लेके इस कायनात में आने वाले आखिरी इंसान तक हर किसी ने इस पुल सरात के ऊपर से गुजरना है। लोगों के कदम तक मगा रहे होंगे, लोग कट कट के जहन्नम के अंदर गिर रहे होंगे, कई कुछ नसीब ऐसे होंगे कि जिनको अल्लाह बिजली के झटके की तरह उस पुल सिराज से गुजार के जन्नत का दाखला अदा कर देगा, कई गिरेंगे उठेंगे अल्लाह अहकम अलहाकिमीन उनको फिर भी पार करवा देगा, कई गिरेंगे उठेंगे पूरा जिस्म जख्म जख्मी चकरा चूर होगा लेकिन इसके बावजूद अल्लाह उनको पार करवा देगा, और कई ऐसे होंगे जो गिर जाएंगे जहन्नम की आग, उनको पूरी की पूरे पूरे के पूरे जिस्मों को जहन्नम की आग अपनी लपेट में ले लेगी। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत को बता के इसकी जो तफसीर हम सबके सामने रखी है ना, वो ये है कि वो इंसान जिसने किसी इंसान की दुनिया के अंदर जरूरत पूरी कर दी, अल्लाह आपका मराज में कल क़यामत को फुल सिराज के ऊपर उसके कदम मजबूत रखेगा और बआसानी उसको वहां से पार करवा देगा। अज़ाब दो बातें आज हमने सीखी हैं, एक है कि अज़ाब क्यों आते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करने की वजह से, अल्लाह और उसके रसूल से दूरी बनाने की वजह से, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों को पसे पुस डालने की वजह से, अल्लाह और उसके रसूल की बातों का मजाक बनाने की वजह से, अहादीस को तर्क कर देने की वजह से। और दूसरा हमने सीखा है कि इस मुसीबत के वक्त काम आने वाले जो लोग हैं, किसी की जरूरत परेशानी को दूर करने वाले जो लोग हैं, किसी भूखे को खाना खिलाने वाले जो लोग हैं,
उनकी आसमान वाले रब में रब ने कितनी कदर मतलब की है इनके लिए नबूवत वाली जुबान से इरादा फरमाया कि ये वो लोग है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है। अल्लाह आखिरुल हाकिमीन हम सबको इताअत और फरमाबरदारी वाली जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत से हम सबको बचने की तौफीक अता फरमाए, और जो लोग इस वक्त सैलाब ज़दा हैं अल्लाह आखिरुल हाकिमीन से दुआ करते हैं अल्लाह उनकी हाल पे रहम फरमाए और हम सबको इस काबिल बना दे कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कि अल्लाह तूने हमें मुसीबतों से बचाया है, आंखों से बचाया है, इस नेमत का, इस इंसान का शुक्र अदा करते हुए हमने जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है हम लोगों के लिए काम करना है। अल्लाह आपका उल्लाह के लिए हम सब का खात्मा बिल ईमान फरमाए, हम सब का खात्मा बिल खैर फरमाए, जिंदा रखे लोग इस्लाम पे मौत हाल ईमान पे आखिरी वक्त में हम सबको कलमा नसीब फरमाए। आखिर उदावाना अलहम्दुलिल्लाह।